अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त जिब्रान खान। दोस्तों क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक फिट फाट होंगे और ज़िंदगी के मज़े अकेले अकेले लूट रहे होंगे। अभी आप ये सोच रहे होंगे कि जिब्रान भाई क्या लाए हमारे लिए, लेकिन बिल्कुल भी सोचिए मत, क्योंकि आज फिर हम अनबॉक्सिंग करेंगे, वो भी सैमसंग गैलेक्सी A51 का। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गो स्टार्ट। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, ताकि हमारे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों ये है A51, पीछे दिया गया है वारंटी कार्ड और इसमें मेरे ख्याल में 3 कलर्स है और हमें मिला है ब्लैक कलर। तो चलिए खोल कर देखते हैं कि क्या क्या है इसके अंदर। तो चलिए खोलते हैं, खुल जा सिम सिम।